ले भाई ये बर्गर खा, यहाँ का फेमस है। ये खा, ये बहुत टेस्टी है। बस। अरे भाई खा ले, और कुछ खा ले, टिक्की खा ले, दही बल्ले खा ले। नहीं भाई बस यार। यार ऐसे तो मत कर, खा ले कुछ। क्या बात भाई, भाई पे बड़ा मेहरबान हो रहा है। भाई मेहरबान वाली बात नहीं है, भाई का रोल नंबर मेरे से आगे है, पेपरों में यही दिखाएगा।